क्या आप जानते हो समुद्र का कितना हिस्सा इंसान ने एक्सप्लोर किया है? शायद आप सोच रहे होंगे 50% या उससे भी ज्यादा, लेकिन सच ये है कि इंसान ने समुद्र का सिर्फ 5% हिस्सा ही एक्सप्लोर किया है। जी हाँ, बाकी का 95% ओशियन आज भी एक मिस्ट्री बना हुआ है। समुद्र इतना गहरा और अंधेरा होता है कि वहाँ तक पहुँचना आज भी बहुत मुश्किल है। डीप ओशियन में सनलाइट भी नहीं पहुँचती, इसलिए वहाँ अजीब और अननोन क्रिएचर रहते हैं। साइंटिस्ट का मानना है कि समुद्र के अंदर अभी भी हजारों ऐसे जीव हो सकते हैं जो आज तक किसी इंसान ने कभी नहीं देखा। कुछ क्रिएचर तो ऐसे होते हैं जो खुद से ही लाइट प्रोड्यूस करते हैं और पूरे अंधेरे में भी चमकते रहते हैं। मतलब हमारी धरती पर ही अभी तक एक पूरी दुनिया छुपी हुई है। अगर आपको ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट